हेलो बच्चों, देखो ये हमारा एक प्लेस है जिसमें बहुत सारा गाड़ी आने वाला है। बहुत सारी मजा। ओ देखो उधर ब्रिज दिखाई दे रहे हैं। उस ब्रिज से आएगा मेरा बहुत सारा गाड़ी खिलौना। ठीक है। ओ ये देखो ब्रिज, या ब्रिज। ओ ओ उधर तो बहुत सारा गाड़ी है। ओ देखा देखे देख। वो देखो ब्रिज पे एक गाड़ी लटका हुआ है। कौन सा गाड़ी है? कौन सा? ओ ये तो डम्फर गाड़ी है। ब्रिज पे क्यों लूट लेटा गया रे बाबा? ओ वाओ, वेरी नाइस। खूब सुंदर गाड़ी है। देखो ये मेरा गाड़ी लटक रहा है ब्रिज पे। आओ ठीक हो गया। चलो अभी गाड़ी चलाएंगे ब्रिज के ऊपर। चलो चलो देखे दो बच्चों कैसे गाड़ी चलता है। वाओ, ये गाड़ी तो स्टार्ट नहीं हो रहा है। ओह ठीक है, इस बार गाड़ी स्टार्ट हो गया। चलो देखते हैं। ओ स्टार्ट। भूम भूम भूम। ओ देखो बच्चों, गाड़ी गिर गया गड्ढे में। चलो नेक्स्ट कौन सा गाड़ी है? नेक्स्ट कौन सा गाड़ी? देखो हलूद कलर का ट्रैक्टर। अभी ट्रैक्टर को छोड़ेंगे। देखो ये उधर रुक पाते हैं क्या? नहीं। चलो ब्रिज के ऊपर से छोड़ दिया। चलो भूम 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 भूम। ओ रुक गया, मेरा गाड़ी रुक गया। वाह वेरी नाइस, गाड़ी रुक गया। उसके बाद देखते हैं कौन सा गाड़ी जाते हैं। चलो देखती है उसके बाद कौन सा गाड़ी। वो ड्रम पर। वाह ड्रम पर भी अटक गया। चलो इसके बाद कौन सा गाड़ी जाएगा? इधर से देखती है ब्रिज तो। अभी हमारा जिसपे, ओ वाह जिसपे गिर गया नीचे गड्ढे पे। ओ देखो ये फिर से एक ट्रैक्टर जाएगा। ओ चलो चलो चलो। ओ अटक गया ब्रिज पे, लटक गया। चलो इस